अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। मैं हूं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं अब्दुल्ला ऑटो इलेक्ट्रिशियन यूट्यूब चैनल। उम्मीद आप सब भाई हरी से होंगे। दोस्तों ये जो गाड़ी है जीप गाड़ी है, अमरीकी गाड़ी है, 2014 मॉडल है। गाड़ी में एक इशू आ रहा है, गाड़ी करंग की नहीं कर रही। गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑन हो रहा है लेकिन गाड़ी करंग की नहीं कर रही। तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑफ किया, ये ऑन किया, ये सेल्फ मार रहा हूँ और मीटर में आप देख सकते हैं इसकी सारी लाइट बंद हो रही हैं और गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही। तो आज इस फॉल्ट को इस वीडियो में क्लियर करेंगे। सबसे पहले इसको स्कैनर लगाते हैं, स्कैनर लगा के चेक करते हैं कोई फॉल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो स्कैनर मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए, थोड़ा काम करने में आसानी हो जाए। और दूसरा, इस तरह का इशू आता है, सबसे पहले हम चेक करते हैं इसका स्टार्टर मोटर, जो इसको हम सेल्फ बोलते हैं। अगर सेल्फ आपका ख़राब होगा तो फिर भी आपकी गाड़ी सेल्फ नहीं लेगी। अगर स्टार्टर मोटर के अंदर एक सेल्फ मारने पे एक करंट आती है, उसकी पिन पे अगर वो करंट भी नहीं आएगी तो फिर भी आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को चेक करूँगा और फॉल्ट को मैं ट्रेस करूँगा और आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ से हम इसको जाते हैं डायग्नोसिस में, यहाँ से हम कंट्रोल यूनिट में जाते हैं, पावर ट्रेन में जाते हैं, इंजन कंट्रोल में जाते हैं, यहाँ से रीड कोड। तो दोस्तों आप देख सकते हैं नो फॉल्ट कोड डिटेक्ट, मतलब इसमें कोड नहीं आ रहा। तो अब मैं फॉल्ट को ट्रेस करता हूँ और आपके साथ शेयर करता हूँ। तो गाड़ी में जो फाइनली फॉल्ट निकला है, ये इसका फ्यूज़ आप देख सकते हैं। ये फ्यूज़ को मैं जैसे ही थोड़ा सा हिलाता हूँ तो हमारी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो जाती है। तो ये किसी ने इसके अंदर एक्स्ट्रा वायर डाली हुई है किसी चीज़ को करंट देने के लिए। तो जब भी इस तरह का काम करते हैं तो सही तरीके से किया करें, टेम्परेरी काम ना किया करें, नहीं तो इस तरह का इशू आ सकता है। तो अभी इसको मैं जैसे ही हिलाऊंगा हमारी गाड़ी सेल्फ भी लेगी। ये आप देख सकते हैं, ये फ्यूज़ हमारा बनता है M27 लिखा हुआ है यहाँ पे। मैं आपको दिखाता हूँ, ये लिखा हुआ है M27, ठीक है। ये वाला हमारा फ्यूज़ बनता है, ये वाला, ठीक है। ये फ्यूज़ लगा हुआ है, फ्यूज़ इसका बिल्कुल ठीक है, शो कर रहा है, लेकिन इसकी करंट जो है वो आगे सही पास नहीं कर रहा, सिर्फ इस वायर को बाईपास करने से। तो इस तरह का जब भी काम करते हैं तो प्रॉपर तरीके से किया करें, अदरवाइज़ करने ही नहीं चाहिए। जो इसका ओरिजिनल काम होता है उसी तरीके से इसे रहने देना चाहिए। तो ये फ्यूज़ हमारा बनता है यहाँ पे, ये बनता है जी इग्निशन स्विच, ये लिखा हुआ है, ये आपको नज़र आ रहा है। क्लोज़ करता हूँ, M27 इग्निशन स्विच। अब ये फ्यूज़ को जैसे ही मैं सही तरीके से दबाऊंगा, हिलाऊंगा, तो हमारा जो मसला है वो क्लियर हो जाएगा। अंदर जाके मैं अब सेल्फ मारता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, अब गाड़ी को सेल्फ मारा है, गाड़ी ने क्रैंक भी किया और गाड़ी स्टार्ट भी हो गई है। तो मीटर में आप देख सकते हैं, गाड़ी को बंद करता हूँ, दोबारा सेल्फ मारता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो अब इस वायर को मैं ख़त्म कर दूँगा और उसको ओरिजिनल तरीके से जिस तरह उसका फ्यूज़ लगता है उसी तरीके से लगाऊंगा। तो अभी गाड़ी को मैं जैसे ही बंद करूंगा, ये गाड़ी को मैंने बंद किया है और बाहर चल के मैं जैसे ही फ्यूज़ को थोड़ा हिलाऊंगा हमारी गाड़ी फिर नहीं स्टार्ट होगी। ये फ्यूज़ है, इसको थोड़ा सा हिलाऊंगा, ये हिला दिया। अब अंदर जाऊंगा, अब गाड़ी हमारी स्टार्ट नहीं होगी। ये आप देख सकते हैं अब गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो इसका क्या मतलब है, हमारे उसी फ्यूज़ में मसला है, वो वायर लूज़ होने की वजह से ये इशू आ रहा है। तो उसको मैं अच्छे तरीके से रिपेयर करता हूँ और उस वायर को मैं ख़त्म कर देता हूँ। तो वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपको मेरी वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो। तो वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।